तो हेलो गाइस, आज हमने है जो नूरी मुर्गी और उसके बच्चों को बाहर निकाल के यहाँ पे फीड डाली, लेकिन जो ये है बाहर अपने बच्चों को ही मारने लगी। फिर हमने इसको अंदर फीड डाल दी। इसके बच्चे आज 16 दिन के हो गए हैं और काफ़ी हेल्दी हैं। और उसके बाद यहाँ पे चीनी मुर्गी के पास चले गए। चीनी मुर्गी को अंडों पर बैठे हुए 13 दिन कंप्लीट हो गए हैं। इसे हमने बाहर निकाला। ये बाहर आके दाना पानी खा रही है। इसके बाद जो है हम अपना जावा मुर्गा यहाँ पे छोड़ने चले गए। और जावा मुर्गा दोस्तों यहाँ पे बीमार काफ़ी दिनों से चल रहा है, ठीक नहीं हो रहा है। बहुत सी मेडिसिन हमने इसको दे दी है। अब हमें लगता है कि इसको हमें डॉक्टर के पास लेके ही जाना पड़ेगा, क्योंकि हमारा ये बहुत ही शौक़ से पाला हुआ मुर्गा है और बहुत ही अच्छी कद काठी का मुर्गा है ये। इसकी हाइट बहुत ही ज़्यादा है दोस्तों। और इसके बाद है जो हमारी चीनी मुर्गी दाना खाने के बाद वापस अंडों पर जाकर बैठ गई है। ये आप देख सकते हैं वीडियो में। इसने सिर्फ 4 ही अंडे दिए थे और हमने 4 अंडों पर ही इसको बैठा दिया, क्योंकि बहुत ही कीमती अंडे हैं दोस्तों। चीनी मुर्गी और जावा मुर्गा इसके साथ हमने लगाया था। तो दोस्तों यहाँ पे है जो हमने बड़े चूज़ों को छोटे चूज़ों को छोड़ दिया। छोटे चूज़े बाहर आके यहाँ पे है जो दाना पानी खा रहे हैं दोस्तों। वैसे तो ये एक्टिव हैं, लेकिन ग्रोथ बहुत स्लो कर रहे हैं ये। उसके बाद हमने यहाँ पे बड़े चूज़ों को छोड़ दिया। बड़े चूज़े यहाँ पे बाहर आके दाना पानी खा रहे हैं। तो दोस्तों ये भी एक्टिव हैं, लेकिन इनमें से 2-3 चूज़े हैं जो बीमार हो गए हैं। उन्हें भी हम दवा